जानवरों से जुड़ी टॉप 5 फैक्ट जो आपको हैरान कर देंगे। नंबर 1, गिलहरी को लाल रंग दिखाई नहीं देती। नंबर 2, हिप्पोपोटामस का पसीना लाल रंग की होती है। नंबर 3, शुतुरमुर्ग शेर की तरह इधर उधर घूम सकता है और एक घोड़े से भी तेज दौड़ सकते हैं। नंबर 4, शार्क मछली धरती पर डायनासोर से भी पहले से रह रहे हैं। नंबर 5, कुत्ते को अंधेरे में मनुष्य से ज़्यादा अधिक अच्छा दिखाई देता है। दोस्तों, ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।